क्या आप जानते हैं कि भारत में एक ऐसा मंदिर भी है जिसकी एक दीवार पर अगर आप हाथ फेरेंगे तो आपको आधुनिक घड़ी की टिक टिक जैसी आवाज सुनाई देगी। और एक ऐसा मंदिर जहां 1000 साल पहले पत्थरों को इस तरह काटा गया कि आज के आधुनिक इंजीनियर भी कहते हैं ये इंसानों का काम नहीं हो सकता। जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम आपको भारत के उन 3 चमत्कारी और रहस्यमयी तीर्थ स्थलों की यात्रा पर ले जा रहे हैं जहां जाकर विज्ञान भी नतमस्तक हो जाता है। अगर आप भी सनातन धर्म के इन अद्भुत चमत्कारों को मानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि तीसरा रहस्य आपके होश उड़ा देगा। हमारी इस यात्रा का पहला पड़ाव है आंध्र प्रदेश का ऐतिहासिक लेपाक्षी मंदिर। विजयनगर साम्राज्य की वास्तुकला का यह एक बेजोड़ नमूना है, लेकिन यहाँ एक ऐसी चीज है जो गुरुत्वाकर्षण यानी ग्रेविटी के नियमों को सीधे चुनौती देती है। इस मंदिर में कुल 70 खंभे हैं, लेकिन इनमें से एक खंभा ऐसा भी है जो जमीन को छूता ही नहीं। जी हाँ, यह खंभा हवा में लटका हुआ है। ब्रिटिश काल में एक इंजीनियर ने यह जानने के लिए कि यह खंभा हवा में कैसे टका है, इसे हथौड़े से हिलाने की कोशिश की थी। नतीजा, पूरे मंदिर का ढांचा हिलने लगा था। आज भी श्रद्धालु इसके नीचे से कपड़ा या रूमाल निकालते हैं और माना जाता है कि ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आती है। बिना किसी आधुनिक क्रेन या तकनीक के सदियों पहले यह कैसे संभव हुआ था, यह आज भी एक अनसुलझा रहस्य है। अब चलते हैं उड़ीसा के जगन्नाथपुरी के पास स्थित कोणार्क सूर्य मंदिर की ओर। इस पूरे मंदिर को एक विशाल रथ के रूप में बनाया गया है। इसमें 24 पहिए लगे हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये सिर्फ पत्थर के पहिए नहीं हैं, बल्कि ये इंसानी इतिहास की सबसे सटीक घड़ियां हैं। इन्हें कोणार्क चक्र कहा जाता है। इन पहियों पर पड़ने वाली सूरज की परछाई को देखकर आज भी लोग मिनटों तक का सटीक समय बता सकते हैं। इतना ही नहीं, प्राचीन काल में इस मंदिर के शीर्ष पर 52 टन का एक विशाल चुंबक लगा था, जो समुद्र से गुजरने वाले जहाजों के दिशा सूचक को खराब कर देता था। बिना किसी सैटेलाइट या डिजिटल तकनीक के हमारे पूर्वजों ने पत्थरों में समय और विज्ञान को कैसे कैद कर दिया, यह सोचकर आधुनिक वैज्ञानिक भी दंग रह जाते हैं। और अब वो रहस्य जिसका मैंने आपसे वादा किया था, महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित एलोरा का कैलाश मंदिर। दुनिया में इमारतें कैसे बनती हैं, नीचे से पत्थर जोड़कर ऊपर की तरफ, लेकिन कैलाश मंदिर को ऊपर से नीचे की तरफ काटा गया है। एक पूरी विशालकाय पहाड़ की चट्टान को ऊपर से तराशते हुए नीचे लाया गया और 2 लाख टन पत्थर बाहर निकाले गए। आज के समय में अगर हम आधुनिक 3D प्रिंटिंग या लेजर कटिंग तकनीक का भी इस्तेमाल करें तो भी ऐसा मंदिर बनाने में 10 कोण लग जाएंगे, लेकिन राष्ट्रकूट राजाओं के समय इसे सिर्फ 18 साल में तैयार कर लिया गया था। कई शोधकर्ता मानते हैं कि इस मंदिर को बनाने में किसी ऐसी तकनीक का इस्तेमाल हुआ था जो समय के साथ इतिहास के पन्नों में खो गई। यह मंदिर महज एक कलाकृति नहीं, बल्कि सनातन विज्ञान का एक जीता जागता प्रमाण है। दोस्तों, हमारी यह धार्मिक और ऐतिहासिक यात्रा हमें यह एहसास कराती है कि हमारा इतिहास, हमारी संस्कृति कितनी समृद्ध थी। आपको इन तीनों मंदिरों में से किस मंदिर का रहस्य सबसे अद्भुत लगा, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और हाँ, हमारे चैनल को सपोर्ट जरूर करें, क्योंकि हमें 1000 वॉच टाइम की सख्त ज़रूरत है। इसलिए हमारे वीडियो पर ज़्यादा से ज़्यादा आएँ और हमारे चैनल का वॉच टाइम बढ़ाएं। धन्यवाद। जय श्री राम।